हाय फ्रेंड्स, दिस इज सुनील फ्रॉम आल्सन मोटर्स। आज हमने होंडा अमेज का रियर बम्पर पेंट किया है और आप क्वालिटी देख सकते हैं। ये बम्पर टूट गया था, यहाँ से ऑलमोस्ट 3 इंच का लाइन आ गई थी इसमें, और आप देख सकते हैं ये कैसे पेंट को बिल्कुल मैच किया गया है 0-0। सो किसी भी टाइप के पेंट वर्क के लिए कांटेक्ट करें आल्सन मोटर्स, 18 स्वर्णिम स्क्वायर, नियर गेटफील्ड 3, भायली, वडोदरा। थैंक यू।